नहीं अनवय लग जाएगा। दीदी लग जाएगा, मार खाओगे। करने दो, खेलने दो। बैठे राक्षस। तुम्हें भी लिखना है? तुम्हें पढ़ाई करनी है अनवय? बताओ, देखो इधर, पढ़ाई करनी है। नहीं पढ़ने दे रही है मोटी, नहीं लिखने दे रही है। मना कर दोगे तो आप बोल दो पढ़ाई करनी भैया को।